सो हाय मेरे इंस्टा फैमिली, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज हम लोग जा रहे हैं भाई अमृतधारा। सुबह सुबह देख रहे हो ना 6:12 हो रहा और मैं अभी वीडियो भी अपलोड नहीं किया हूँ। और हम लोग जा रहे हैं अभी अमृतधारा साइड वैसा ही नॉर्मली घूमने के लिए। तो मैं सोचा क्यों ना वीडियो वगैरह बना लेता हूँ। कल ही सोचा था जाने के लिए, बट यार कल हम लोग जूड़ा तालाब चले गए थे मछली मारने के लिए मेरे नाना के साथ। देख रहे भाई मेरे नानी गाँव का इतना ख़राब रोड है, क्या ही बोलूँ, पूरा बाइक झड़ जाएगा इसे में तो। अरे यहाँ पे स्कूल आप लोग देखे ना, जहाँ अपन लोग आते थे झाड़ू लगाने के लिए। तो मज़ा तो आ रहा है यार, ठंडा ठंडा, उतना भी ठंडा नहीं लग रहा है, बस नॉर्मली लग रहा। और इतना सुबह सुबह हम लोग ब्लॉग बनाने के लिए जा रहे हैं, समझ रहे हो। और मेरे साथ है आयुष, जो कि आप लोग जानते होंगे भाई। बिहारा और जूड़ा तालाब को दिखाऊंगा मैं आप लोग को। ब्लॉग नहीं आया यार उधर का, एक फोटो आया होगा बट पता नहीं, गोप्रो में तो नहीं ही आया होगा। और आप लोग यूट्यूब में भी सब्सक्राइब कर लेना यार, अगर मेरा ब्लॉग आप लोग को अच्छा लगता होगा तो। जस्ती नहीं बोलता कि आप लोग मेरे को सब्सक्राइब एंड फॉलो करो। वीडियो अगर अच्छा लगता होगा तो कर सकते हो गाइस, नहीं लगता होगा तो मैं क्यों ही बोलूँ मैं आप लोग को। मैं फेमस हूँ या ना हूँ, बस मेरा शौक़ एक तो है वो पूरा हो जाना चाहिए, इसलिए मैं डेली व्लॉग करता हूँ। डेली व्लॉग तो नहीं, इसलिए मैं व्लॉग वगैरह बनाता हूँ क्योंकि मेरे को अच्छा लगता है व्लॉग बनाना। बड़ा व्लॉगर बन जाऊँ और बड़ा आदमी, ये सब सोच के नहीं बनाता, मेरे को अच्छा लगता है वीडियो वगैरह बनाना, इसलिए मैं बना रहा है। और अभी हम लोग हैं हर्रा में, जो कि आप लोग देख सकते हैं इधर का क्या बोलूँ, मोहल्ला। अभी कौन सा पारा में है तो नहीं पता, बस हर्रा बोलते हैं, बस उतना ही पता है अपने को ना। बे कौन सा पारा है भी वाला, कौन सा पारा है गाइस यार, हर्रा पारा है। ये लोग रास्ता देख रहे हैं ना, ये वाला जाता है इसका स्कूल ना। बे अभी क्या पड़ेगा तय, अभी इस बार से इसका स्कूल नहीं रहेगा वो वाला, क्योंकि वहाँ से निकल गया है 8वीं से और 9th में आ गया है। तो 9th कहाँ पड़ेगा बेटे, नागपुर हॉस्टल कौन भेजा थे। तो यार इसको हॉस्टल में भेजने का प्लानिंग बना लिए हैं इसके घर के। तो मैं क्या ही बोलूँ, अब ये भी ज़िंदगी काटेगा हॉस्टल साइड ही। फिर इतना ख़राब रोड मिल गया कि अभी आप लोग देखना, इतना गंदा वाला रोड बन रहा है ना, इसीलिए। चलो यार उबड़ खबड़ रास्ता को पार करके मिलते हैं आप लोग को उधर ही। देख रहे हो ना विट्टा को रिपेयर किए हैं, तो फटाक से वाला रास्ता को पार करते हैं, फिर आप लोग के पास मिलते हैं। लाई में है और देख रहे हो ना पूरा रास्ता इधर का न्यू बन रहा है ना, उसी चक्कर में यार कल हम लोग इधर ही आए थे मछली मारने के लिए। और इस साला उधर मार रहे हैं, महाजाल खींच रहे हैं, देख रहे हो ना। लेकिन कहाँ देखोगे यार, आप लोग को वीडियो में दिखे भी नहीं करेगा तो बोल रहा मैं, देख रहे हो। लोग आ गए अब मैं रोड में ही देख सकते हैं। और अभी हम लोग चढ़ेंगे यहाँ पे के घाटी को, तब जाके हम लोग पहुँचेंगे अमृतधारा। और देखते हैं कैसा कैसा घाटी है, आप लोग को भी दिखाते हैं। ये चेक करो भाई, लीन चेक करो आप। लीन के चक्कर में सो ना जाए यार, लीन मारते मारते। ज़्यादा तो नहीं सुलाऊँगा क्योंकि मेरे पीछे साइड जो बच्चा है ना भाई, उसको लग गया ना तो इसके घर के मेरे को खपट देंगे, इसलिए सोलो ही चलते हैं, उतना भी ज़्यादा नहीं सुलाते हैं। स्पोर्ट बाइक होता तो मज़ा आ जाता यार, मानना पड़ेगा। लेकिन ये चेक करो भाई, सनराइज हो चुका है, पूरा धूप दिख रहे हो ना। मैं सीजी बोलता हूँ यार, एला हमारे बोलती सूरज, क्योंकि सूरज लगा बोलते घाम कर अभी के दिन बोले तो। और तुमन देख सकते हो इतना जंगल हमन पार कर थी भी यार। अमृतधारा जाए में तो मोड़े ख़त्म नहीं होते पूरा। और हाथी भी आए बोलत रही हैं, लेकिन दिखे वो ही नहीं करी ना यार हमन के, काहे कि हमारा पापी इंसान, हमारे कहाँ दिखी ये सब। दिख जाई तो भाई मैटर हो जाए बड़ा वाला, समझा था ना। मतलब बस सामने में मत दिखती, बाकी अगल बगल चारा तुम्हारा दिख जात तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी पहुंच चुके हैं हम लोग पूरा टॉप में। और टॉप में पहुंचने के बाद
कुछ ऐसा व्यू आता है। यहाँ पे मैं पहले ना, जब मेरे पास गोप्रो नहीं था, एक तो बिलासपुर साइड का ब्लॉगर था, मतलब राइडर, उसके पास फिर 90 है ड्यूक न्यू जनरेशन, उसी के ब्लॉग देख रहा था, तो इधर ही आए थे वो लोग। और आज मेरे पास ब्लॉग कैमरा आ गया प्लस बाइक भी आ गया, बस ड्यूक वगैरह नहीं है, नॉर्मल बाइक है, और इसी से तुम्हारा भाई ब्लॉग करता है। कोई दिक्कत नहीं है भाई, आएगा एक दिन ज़रूर आएगा। और ये देख रहे हो ना, सराई हो चुका है, तो अभी धूप धूप दिखाई दे रहा है आप लोग को। और पता नहीं वीडियो क्वालिटी कैसा आ रहा है कैसा नहीं। और ये रहा पानी टंकी, यहाँ पे बनाए क्यों है ये नहीं पता अपने को। इतना ऊपर में, इतना ऊपर से नीचे साइड पानी जाएगा ना तो जल्दी पहुँच जाएगा, इसलिए बनाए होंगे मेरे को लगता है। फिर सीधे नदी साइड से पानी आता होगा, अमृतधारा साइड से। ओ दुर्राटे काट रही है, बोल दो गाइस। ओ भाई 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 ओ भाई, मज़ा आ रहा। ये कौन सा बारी है, गंज की बारी की क्या बारी बोलते हैं आप लोग कमेंट करके बताना यार। लाइक की पब्लिक आप लोग कमेंट करके बताना है कौन सा बारी है। जंगल है बट इसको बारी के नाम से बोलते हैं। ये हम लोग पहुंच जा रहे हैं अमृतधारा, बस थोड़ा सा दूर बचा है, एकदम थोड़ा सा, करीबन होगा यहाँ से 1 किलोमीटर दूर। ये चेक करो यार, आज कुछ ज़्यादा ही नहीं भगा रहा हूँ मैं इसे मोड़ मोड़ में। ब्रेक फेल होगा तो चल बसेंगे यार हम लोग, लेकिन भगवान ना करे कि हम लोग का ब्रेक फेल हो भाई। तो फाइनली पहुँच चुके हैं अमृतधारा, और कहाँ से जाना पड़ेगा अपने को। इधर तो ओपन है, अब दिखते हैं। चेक करो पूरा खाली खाली है, बस हम ही दोनों लोग आ गए, लगता है ज़्यादा सुबह सुबह आ गए। और दुकान भी खुला नहीं है यार। मैं ब्रश वगैरह लेके आया था कि ब्रश करूँगा करके। अरे वो कॉपीराइट कर देगा भाई मेरा ब्लॉग को। सो गाइस यार, हम लोग फाइनली पहुँच गए अमृतधारा, और यहाँ पे उधर सॉन्ग चल रहा है, उसी के चक्कर में यूट्यूब में वीडियो नहीं डाल सकता ये वालों को। तो गाइस यार, अब हम लोग निकल रहे हैं घर के लिए, क्योंकि मज़ा आया नहीं अमृतधारा में। हम लोग नीचे साइड जाते तो थोड़ा अच्छा लगता, बट यार नीचे साइड नहीं गए क्योंकि हम लोग 2 ही जन थे। और बाकी वहाँ पे गाना भी चल रहा था ना, मतलब भक्ति सॉन्ग मंदिर में, इसीलिए वीडियो भी नहीं बनाया उतना ज़्यादा। वहाँ कॉपीराइट आ जाएगा नहीं तो अपने यूट्यूब चैनल में, कि मेरे हर ब्लॉग में कॉपीराइट आ जाता है यार। मेरे को कोई आइडिया नहीं है क्या करने से कॉपीराइट नहीं आता, कहाँ का सॉन्ग यूज़ करने से नहीं आता कॉपीराइट। तो अपन लोग धीरे धीरे सीख जाएंगे यूट्यूब के बारे में। और पता नहीं यार यूट्यूब में क्या लफड़ा है, वीडियो ही अपलोड नहीं होता। 4-5 मिनट का भी वीडियो अपलोड नहीं होता यार, बहुत टाइम लगाता है। आप लोग अगर जानते होंगे तो यार कमेंट करके बताना कि क्या करूँ मैं कि वीडियो जल्दी से अपलोड होगा।